अक्सर लोग रात को सोते हुए बहुत ज़्यादा खर्राटे मारते हैं। इस वीडियो के अंदर आपको खर्राटों यानी स्नोरिंग से मुतालिक एक ऐसी बीमारी के बारे में बताता हूँ जिसका अक्सर लोगों को नहीं पता होता। वह रात को जब सोते हैं तो ये लोग जो हैं वो अक्सर उनका जो साँस है, ये ब्रीदिंग है वो वक़्ती तौर के लिए उसमें पॉज़ आता है और वो दोबारा शुरू हो जाती है। अक्सर उनको रात के टाइम बहुत ज़्यादा खाँसी होती है या उनको चोकिंग की एपिसोड भी हो जाती है या वो रात को बार-बार उठते रहते हैं। अक्सर इन मरीज़ों के अंदर दिन के टाइम ऐसे महसूस होता है जैसे वो बहुत ज़्यादा थकावट का शिकार हैं या उनको दिन के टाइम बहुत ज़्यादा नींद आती है। अक्सर जो ये लोग हैं दिन के टाइम जो हेडेक यानी सर में दर्द का शिकार होते हैं। अगर किसी को ये अलामात हों तो ज़रूर अपने करीबी डॉक्टर से रुजू करें। अक्सर स्लीप एपनिया के लिए जो टेस्ट किया जाता है वो स्लीप स्टडीज़ की जाती है। अगर इस बीमारी की तशख़ीस हो जाए तो डॉक्टर आपसे डिफरेंट ट्रीटमेंट ऑप्शंस के बारे में डिस्कस कर सकते हैं, जिसमें अक्सर सीपैप मशीन, एक मशीन जो कि टाइट मास्क होता है, आपने रात के टाइम पहनना होता है, वो इस्तेमाल किया जाता है। या बाज़ औक़ात एक गम शील्ड डिवाइस होती है जो कि आपकी हवा की नालियों को ओपन रखने के लिए दी जाती है। वो लोग जिनका वज़न ज़्यादा हो उनके अंदर इस बीमारी के होने के चांस